मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कथित जहरीली कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद मामला लगातार तूल पकड़ता जा रहा है। इसी कड़ी में कांग्रेस नेता और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी के छिंदवाड़ा दौरे की चर्चा शुरू हो गई है। कांग्रेस ने पुष्टि की है कि राहुल गांधी इस त्रासदी से प्रभावित परिवारों से मिलने के लिए छिंदवाड़ा आ सकते हैं। हालांकि उनके दौरे की तारीख और विस्तृत जानकारी अब तक औपचारिक रूप से जारी नहीं की गई है। कांग्रेस का कहना है कि ये दौरा पूरी तरह मानवीय संवेदना के आधार पर किया जा रहा है, जबकि भाजपा इसे राजनीतिक प्रतिक्रिया मान रही है। राज्य में इस मुद्दे पर सियासी बयानबाजी तेज हो गई है। कांग्रेस ने लगातार इस मामले में राज्य सरकार की भूमिका पर सवाल उठाए हैं। पार्टी का कहना है कि अब तक न तो दोषियों पर सख्त कार्रवाई हुई है और न ही पीड़ित परिवारों को न्याय मिला है। पार्टी प्रवक्ताओं ने मुख्यमंत्री के बयान को भी असंवेदनशील बताया है। कांग्रेस की प्रदेश प्रवक्ता संगीता शर्मा ने कहा कि राहुल गांधी का छिंदवाड़ा दौरा राजनीतिक नहीं बल्कि मानवीय आधार पर है। वे पीड़ित परिवारों से मिलकर उनके दुख को साझा करना चाहते हैं और उनकी आवाज को मजबूत करेंगे। ये समय राजनीति का नहीं, जवाबदेही का है। भाजपा सरकार को अब बहाने नहीं, साफ जवाब देने की जरूरत है कि अब तक इस पूरे मामले में जिम्मेदारों पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई। सूत्रों के मुताबिक राहुल गांधी का संभावित दौरा 11 अक्टूबर को हो सकता है, लेकिन अब तक कांग्रेस की ओर से कोई औपचारिक पुष्टि या शेड्यूल जारी नहीं किया गया है। कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि दौरे की तैयारी की जा रही है और अंतिम निर्णय जल्द लिया जाएगा। बीती रात प्रदेश में प्रोग्रेसिव मेडिकल टीचर्स एसोसिएशन की ऑनलाइन बैठक में सभी मेडिकल कॉलेज की प्रतिनिधियों ने भाग लिया एवं निर्णय लिया कि डॉक्टर प्रवीण सोनी की गलत रूप से की गई गिरफ्तारी एवं शासन द्वारा अन्य अधिकारियों को बचाने के विरोध में पूरे मेडिकल कॉलेज के चिकित्सक काली पट्टी बांधकर विरोध प्रदर्शन करेंगे। बता दें कि कोल्ड ड्रिंक जहर से बच्चों की मौतों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत का आंकड़ा अब 22 हो गया है। कफ सिरप से पीड़ित नागपुर में इलाज रद्द और बच्चों ने दम तोड़ दिया। छिंदवाड़ा में 19, पांढोना में 1 और बैतूल में 2 मौतों के बाद अब 22 मासूम अपनी जान गंवा चुके हैं। अब भी कई बच्चे अस्पतालों में भर्ती हैं। वहीं जानलेवा कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए श्रीसन मेडिकल्स के मालिक एस रंगनाथन को गिरफ्तार किया है। इससे पहले छिंदवाड़ा पुलिस अधीक्षक अजय पांडे ने बड़ी कार्रवाई करते हुए तमिलनाडु के चेन्नई की श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिक एस रंगनाथन पर 20,000 रुपए के इनाम की घोषणा की थी। अब पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया है। छिंदवाड़ा के एसपी अजय पांडे ने बताया कि श्रीसन फार्मा के मालिक एस रंगनाथन को कल रात गिरफ्तार किया गया है। उन्हें चेन्नई की एक अदालत में पेश किया जाएगा और ट्रांजिट रिमांड हासिल करने के बाद छिंदवाड़ा लाया जाएगा। वीडियो डेस्क अमरुजाला.com। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।